इस टूटी दीवार के पास ये पीपल का पौधा उगा हुआ है। इस मौसम में यानी मानसून में ये पौधे आसानी से लग जाते हैं, तो इसे हम सावधानी से निकाल लेंगे। ये देखिए जड़ समेत मैंने इसको निकाल लिया है और मैं इसको अलग जगह पे अभी लगाने वाली हूँ। इसी तरह से मैंने बहुत सारे पीपल के पौधे लगाए हैं जो कि दीवारों और छतों से निकाल कर लगाए गए हैं। ये देखिए इसके लिए अच्छे से जगह तैयार कर ली है और मैंने अब इसको यहाँ पे लगा दिया है और ये अब आसानी से लग जाएगा और एक पेड़ तैयार हो जाएगा।